नमस्कार। आज एक बहुत बेहतरीन रिजल्ट लेके आपके सामने पेश हुए हैं, जो कि रिजल्ट आया है हमारी आंटी जी कमला नायर जी को बैतूल में, जो कि है अस्थमा और अर्थराइटिस को लेके। इनके घुटनों में परेशानी थी और अस्थमा के लिए टैबलेट्स यूज़ करती थी। तो मैं आपकी बात डायरेक्टली नायर आंटी से कराना चाहूँगा कि इन्होंने किस दवाइयों का यूज किया और कैसे इनकी प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हुई। तो आंटी जी, आप कहाँ पे रहते हैं? बैतूल। पहले क्या लिंक रोड पे अपना रोड का अपना डॉक्टर रोड होता। तो पहले क्या समस्या थी आपको? थोड़ी सी सांस की तकलीफ होती और घुटना उठना से। अच्छा, तो पहले भी कुछ इलाज करा होगा आपने? हाँ, करते थे। तो कुछ आराम था? तेल वेल से मालिश करते थे। अच्छा, तो कुछ आराम था उस दवाइयों से? नहीं, वो लगा तो समय अच्छा रहता है, फिर ऐसे। अच्छा, और अभी आपने 3 से 4 महीने कौन सी दवाइयाँ ली है? आपके पास यहाँ से जी बिल्कुल। दवा हमारे एस्क्लेपियस संस्था का इम्यूनोडॉक, नोनी, तुलसी और वर्तमान में डेंटोडॉक भी अम्मा कंटिन्यू कर रहे हैं। तो अभी आपको पूरा तरीके से फायदा है? फायदा तो है, फिर हमको थोड़ी सा खांसी खांसी आती है? अच्छा अच्छा। और कितने खांसी में ऐसे कपना कपने पड़ता। कितने परसेंट, फिर भी आपको कितने परसेंट फायदा है पहले से? बहुत ही कुछ 70%, 80%, 70-80%। ओके। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, पेस्टिसाइड डालने का दर्द नहीं, सोडा का दांत का दर्द ठीक होता है। हाँ। अच्छा, हाँ, पेस्ट बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि अस्थमा जैसी गंभीर बीमारियों में भी हमारे प्रोडक्ट एस्क्लेपियस वेलनेस के एक संजीवनी बूटी की तरह काम करते हैं। तो मैं सभी दोस्तों से चाहूँगा कि ये प्रोडक्ट ज़रूर यूज़ करें और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स में ज़रूर यूज करवाएं। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक्स संजीव सर, जो आपने ऐसे प्रोडक्ट्स, शानदार प्रोडक्ट्स बनाए। और फिर से मौजूद होंगे एक और धमाकेदार रिजल्ट लेके। थैंक यू।